दोस्तों आपके पास हीरो की 100 सीसी बाइक है या फिर 125 सीसी बाइक है, जैसे स्प्लेंडर हो गया, पैसन हो गया, एच डिलक्स हो गया, हीरो होंडा ग्लैमर हो गया और सुपर स्प्लेंडर हो गया। इस तरह की बाइक टीवीएस स्पोर्ट है, स्टार सिटी है, होंडा शाइन है और इस तरह की बाइक दोस्तों आपके पास है। और गियर लगा के जब बाइक को आगे भगाते हैं, बाइक को स्टार्ट करके जब गियर लगाते हैं और आगे भगाते हैं, चलते रहते हैं, तो उस टाइम क्या होता है कि हन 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 जैसा आवाज़ करता है, 160 जैसी ज़्यादा आवाज़ आती है इंजन से। तो ऐसे मामले में दोस्तों हमें क्या करना होता है कि इस जीपीडी वेरिएंट को हमें चेंज करना पड़ता है। इसका फुल नाम है दोस्तों गियर प्राइमर ड्राइव, यानी जीपीडी गियर प्राइमर ड्राइव इसका नाम है। और इसके मदद से इंजन का क्रैंक घूमता है और इसके ज़रिए से ही क्लच भी चलता है। ये पूरा इसके ऊपर लोड पड़ता है दोस्तों। अब देखिए ये ख़राब कैसे होता है दोस्तों। ख़राब ज़्यादा कुछ इसके अंदर नहीं देखा जाता है, ज़्यादा कुछ हम लोग नहीं देख पाते। हम बस ये देखते हैं कि इसके अंदर दाग लगा हुआ है, बस थोड़ी बहुत दाग आती है इसके अंदर और हमें इसे चेंज करना पड़ता है। और इतना है कि इसे चेंज करते हैं तो आवाज़ ठीक हो जाती है। हमने इससे पहले एक वीडियो भी बना रखा है इसके विषय में, चेंज करने के विषय में, इसे चेंज किस तरीके से किया जाता है। बाकी मैं फिर से एक चीज़ है, मैं आपको ये वीडियो इसलिए मैं बना रहा हूँ कि कई बार क्या करते हैं दोस्तों कि ये जो देख पा रहे हैं ये है हीरो होंडा एसएस बाइक का, और ये है एसएस हो गया या फिर पैसन हो गया, बहुत पुराना मॉडल जो बाइक होती है उसमें कुछ इस तरीके से पेनियन लगता है। और अभी जितनी भी बाइक्स आ रही है उसमें कुछ इस तरीके से लगता है। तो उसमें क्या करते हैं दोस्तों कि लोग क्या करते हैं, मैकेनिक लोग, कि जैसे ये पेनियन इस तरीके से लगा हुआ है, ये अंदर की ओर लगा हुआ है, तो वो क्या करते हैं कि ये इधर जो गियर बचा हुआ है, इधर जो गियर बचा हुआ है इसको उल्टा करके, बात ऐसा है कि देखिए ये क्लच कुछ इस तरीके से काम करता है। ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा समझो कि क्लच हाउसिंग का कटोरा है और ये क्लच हाउसिंग कुछ इस तरीके से काम करता है। तो वो ये चाहते हैं कि हम इस चीज़ को हम इधर से उल्टा करके लगा देंगे, तो इधर इधर क्या है कि आधा पार्ट इसका घिसा हुआ नहीं है, तो ये आवाज़ बंद हो जाएगी। तो वाकई में दोस्तों अगर ये काम करते हैं तो आवाज़ बंद तो हो जाती है, लेकिन इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसे रिपेयर कराना पड़ता है, इसमें कुछ खराद वाले से काम कराना पड़ता है। अब काम ये कराना पड़ता है कि इसके अंदर देखिए ये घाटे बनी हुई है, कटिन बना हुआ है। ये कटिन इसलिए दिया गया है कि अंदर में कुछ क्रैंक में थोड़ी सा पोजीशन होता है उसके अंदर, ये सही तरीके से बैठने की वजह से ये दिया गया है। जब तक हम इसे कटिन नहीं कराएंगे तो ये अंदर की ओर नहीं जाएगी। पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ें सक्सेस नहीं है, बिल्कुल भी सक्सेस नहीं है। मैं इसे आपको कभी भी इसे ऐसा नहीं दूंगा कि आप ये काम करें। इसी को अल्टी पल्टी करके लगाना ये हमारे हिसाब से बिल्कुल बेवकूफ़ी है। आप डायरेक्ट क्या करेंगे, आप चाहे तो इसी यही चीज़ आप सैम ले सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप ये चीज़ सैम ले सकते हैं। डायरेक्ट आप दोस्तों इसे चेंज कर देंगे तो यही हमारे हिसाब से बेहतर रहेगा। तो अब देखिए कि हमारे पास जो नया वाला हमारे पास है, मैं आपको डायरेक्ट फाड़ के दिखाता हूँ। इसका एमआरपी कितना होता है, ये 260 रुपये होता है। ये बिल्कुल ओरिजिनल है, जेन्युइन है। हमें हर हाल में हमेशा ओरिजिनल ही लगाना चाहिए, किसी भी तरीके से किसी दूसरे ब्रांड का हमें ये पेनियन नहीं लगाना चाहिए। ये हालांकि ये बराबर बिकता नहीं है, हमेशा सेल नहीं होता है ये, इसीलिए ज़्यादा दिन पे ये हमें निकालना पड़ता है। अब देखिए दोस्तों नया जो हम लगाएंगे कुछ इस तरीके से रहेगा, ये देख लीजिए। मैंने आपको बताया ना कि इसमें बहुत ही कम दाग होती है, इन्हीं की वजह से ये आवाज़ करने लगता है। कुछ इसके अंदर भी ये लूज हो जाता है, ये जो अंदर है, ये जो हम डालते हैं जहाँ पे क्रैंक में, तो ये भी कुछ थोड़ी बहुत बहुत कम हल्का ये हज हो जाता है और कुछ उसके वजह से भी ये आवाज़ करने लगता है। तो हम डायरेक्ट ही अगर नया लगा देते तो आवाज़ में बहुत ही ज़्यादा बदलाव आती, बहुत ही ज़्यादा तब्दीली आती है दोस्तों। तो हमें ये चेंज कर लेना चाहिए, जो भी आपकी समस्या होती है आपकी गाड़ी में वो ख़त्म हो जाएगी। यानी कि मैंने जैसे कहा आपको कि गाड़ी हम जब आगे की ओर भगाते हैं गियर में लगा के, तो उस टाइम में आवाज़ बदल जाती है। जब न्यूट्रल रहता है तो आवाज़ नहीं करता, गियर में लगा के आगे भगाते हैं तो बहुत ज़्यादा सोसाहट जैसे आवाज़ आती है, सो सो ऐसे करता है, पूरा आवाज़ करता है। तो ऐसे रात में आप चेंज कर दें, चाहे किसी कोई भी गाड़ी हो आपके पास, टीवीएस हो, हीरो की हो या फिर होंडा की हो। हालांकि बजाज में ज़्यादा कंप्लेन इसमें नहीं आती। अब ऐसा नहीं दोस्तों कि पल्सर में इस तरह की कंप्लेन है, तो पल्सर में हम ये सारी चीज़ें अगर चेंज भी कर देते हैं तो ज़्यादा उसमें कुछ अंतर नहीं पड़ता है। एक पल्सर ऐसी बाइक है, ठीक है। और अभी की जो पल्सर आने लगी है उसमें इस तरह की कंप्लेन नहीं आती है, इस तरह का आवाज़ नहीं आता, पहले से बहुत ही अलग हो चुका है पल्सर। तो बस दोस्तों हमें इतना ही बताना था। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, पसंद है तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों मैंने रिपेयर करने का सजेशन मैंने इसलिए नहीं दिया कि रिपेयर करने में भी 100 से 150 रुपये लग जाते हैं, और ये मैंने जो आपको दिखाया 260 रुपये से 290 रुपये तक में आती है ये, ठीक है। 260 रुपये में ये आ जाती है। और क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि रेट ज़्यादा रहता है, तो इतना है। एक बार मैंने लिया था तो 290 रुपये भी था इसका प्राइस।
तो अभी फ़िलहाल 260 रुपये है। तो बेहतर यही रहेगा कि आप न्यू लगवाएं, ठीक है, आप न्यू लगवाएं लेकिन उसे रिपेयर ना कराएं। मैंने आज तक रिपेयर नहीं करा है, ठीक है, मैंने देखा है बहुत सारे भाई इस तरीके से करते हैं किरात वाले से, उसे कटिंग करा के उसे फिनिशिंग कराते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तो ये ठीक नहीं है। बाकी आपकी मर्ज़ी भाई, आप कर सकते हैं, मैं क्यों आपको मना करूँगा। सब मैकेनिक का अलग अलग हिसाब है, सभी लोग अलग अलग तरीके से काम करते हैं, ठीक है।